और ड्रग माफिया के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाई भी गई है और उसके हिसाब से कार्रवाई चल रही है। पिछले 2 माह में खाद्य सुरक्षा और औषधि प्रशासन FSDA है, उन्होंने STF ने और जनपदीय पुलिस ने समन्वित अभियान चला करके कोडीन युक्त जो कफ सिरप होते हैं और जो NDPS श्रेणी की औषधियां हैं उनका अवैध भंडारण, अवैध रूप से क्रय विक्रय और इलीगल डायवर्जन, इसके संबंध में सघन अभियान चलाया है। FSDA मुख्यालय स्तर की एक विशेष टीम के द्वारा जो CBN है, CBN केंद्रीय नारकोटिक्स ब्यूरो मध्य प्रदेश में होता है, इनसे प्राप्त महत्वपूर्ण इनपुटों के आधार पर अगली जांच की। इसमें विभिन्न जो औषधि निरीक्षक थे औषधि विभाग के, उनके द्वारा हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, झारखंड कई जगहों पर कुछ लिंक्स एस्टैब्लिश हुए जिनसे जो कोडीन युक्त कफ सिरप उसका जो वितरण, अवैध वितरण है। आपको बताना चाहूँगा कि ये शेड्यूल H की ड्रग है। शेड्यूल H की ड्रग में प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही ये ड्रग दी जा सकती है। इसका जो वितरण और भंडारण है वो नियमों के अधीन होता है।